हेलो फ्रेंड, आप सभी दोस्तों को हमारा नमस्कार। आप देख रहे हैं ये संजय मोबाइल शॉप माई चैनल। आप सभी को हमारे इस चैनल पर लैपटॉप और मोबाइल रिपेयर से रिलेटेड वीडियो मिलेंगे। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, क्योंकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलते हैं, अब अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो भाई, आज हमारे पास एक साउंड आया है। ये ब्लूटूथ स्पीकर है, तो इसमें खराबी है, कुछ बज नहीं रहा है, न चार्ज हो रहा न कुछ होता है। तो इसके बारे में आज हम आपको पूरी जानकारी देंगे। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए और वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने यार दोस्तों को शेयर कीजिए। तो चलते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। ये चीज़ इसका अलग पुर्जा हटा देते हैं, इससे कोई मतलब नहीं। जो कुछ भी सब प्लेट में है, तो ये देखिए। ये इसका सारा प्रिंट उजरा हुआ है, तो हम इसे कैसे कहाँ से कनेक्शन देंगे वो आप हमारे वीडियो पर बने रहें, लास्ट तक पूरा देखें, स्किप ना करें। तो इसमें जो नया पिन इसमें कंपनी से लग कर आता है वो नहीं लग पाएगा। हम इसमें एक कनेक्टर लगाएंगे दूसरा, तो कैसे लगाएंगे देखते हैं। ये आपको एक कनेक्टर लेना पड़ेगा जो मार्केट में 10 रुपये की मिलती है। तो एक ये लाल वायर है और ये काला वायर है। इस तार को इस बीच में डालेंगे। यहाँ से लाल वायर जो ऐसे दिख रही काली, इस वाले तरफ पर हम इसको जंपर इसको लगाएंगे। ध्यान
लो फ्रेंड, ये हमने जोड़ दिया है। काला वाला यहाँ, लाल वाला यहाँ। इसको ऐसे जोड़ देंगे तो आपका चार्जिंग शुरू हो जाएगा। या आप बाहर इसको से आराम से बिठा सकते हैं, ये टूटे नहीं। और इसके बाद हम इसका नट कस देते हैं। मैंने इसका नट कस दिया।